नमस्कार दोस्तों, बाबा आयुर्वेदा में आप सभी का स्वागत है। और सर्दी आ चुकी है, एक नुस्खे से आपको अवगत करा देता हूँ। ये देखिए, ये है दोस्तों हिंगोट का फल। और ये सामने जो आप वृक्ष देख रहे हैं, ये है हिंगोट का। और अब आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है। खांसी, जुखाम, दमा, बुखार, सर्दी लगना, किसी भी प्रकार की ऐसी समस्या होती है सर्दी के कारण जो उत्पन्न होती है, या जो मौसम चेंज होता है उसके दौरान अगर कोई भी इस प्रकार की वो होती है, तो उसके लिए किस प्रकार इस फल को आपको यूज करना है। बहुत ही सरल नुस्खा है और 2 से 3 खुराक में ही आपको पूर्णतः आराम हो जाएगा। तो चलिए दिखाते हैं हम इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो ये देखिए, हमारे मित्र यहाँ पर एक फल को तोड़ रहे हैं। बड़ा ही सख्त खोल होता है इसका, आसानी से टूटता नहीं है। ये देखिए, काफ़ी चोट के बाद ये टूट गया है। गिरी देना, ये देखिए इसके अंदर से इस प्रकार की गिरी निकलती है कच्ची, जो खाने में हल्की सी कड़वी लगती है। बादाम का सा स्वाद होता है इसका। यह आपको अगर कच्ची उपलब्ध हो जाए बहुत ही अच्छा होगा। और इसे ये गिरी जो है, ये एक गिरी जितना इन फल को तोड़ करके अपने घर ले जाए, और ये एक गिरी और 1 चम्मच शहद दोनों को आपस में पीस ले, और पीस करके उस दवा को चाट करके सो जाए। सुबह तक मैं बोल रहा हूँ कि आपको 2 से 3 खुराक, परंतु अगर कम ही मतलब ये जो सर्दी वगैरह की जो आपको समस्या हुई है वो कम है, तो ये एक ही दिन में पूरा असर दिखाएगा आपको। और अगर ज़्यादा है तो आप 3 से 4 दिन तक इसे ले सकते हैं। इसके अलावा आप इसे भारी मात्रा में तोड़ करके इस गिरी का चूर्ण बना करके आप अपने पास रख सकते हैं। और किसी बच्चे को, बड़े बूढ़े को, या किसी को भी खांसी की, दमे की और सर्दी की शिकायत होती है, उसे शहद के साथ ये इसकी आधी चम्मच ले लीजिए इसके चूर्ण की, और 1 चम्मच शहद दोनों को सुबह शाम खिला दीजिए। सुबह नहीं खिलाते हो तो शाम को ये आपको ज़रूर खिलाना है। मतलब कहने का ये है कि रात को सोते समय ये दवा आपको ज़रूर देनी है। तो ये जो आपकी सर्दी, खांसी, जुखाम की जो समस्या है वो पूर्णतः समाप्त हो जाएगी। सरल नुस्खा है, घरेलू नुस्खा, आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए। तो दोस्तों, ये थी जानकारी हमारी हिंगोट के बारे में। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।